बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है वकार अहमद और आप देख रहे हैं पाक बाइक रिपेयरिंग यूट्यूब चैनल। हेड सिलेंडर रीबिल्ड करते वक्त की जाने वाली सबसे कॉमन मिस्टेक जिससे आपका ख़र्चा भी हो जाता है और आपकी बाइक की इंजन वॉइस जो है वो क्लियर नहीं होती, चलिए आपको बताते हैं। जैसे कि इस बाइक में प्रॉब्लम था, एक तो इंजन में नॉइस प्रॉब्लम थी, दूसरा स्मोक का इशू था और फ्यूल एवरेज का भी इशू था, यानी हेड सिलेंडर और टाइमिंग चैन का जो है वो काम होने वाला था इसका। अब इसका हेड सिलेंडर भी खोल लिया है, टाइमिंग चैन भी खोल लिया। फिटिंग की बारी है। फिटिंग में सबसे पहले जो है वॉश करने के बाद हमने इसकी टाइमिंग चैन फिट करनी है। अब टाइमिंग चैन फिट करने के बाद हम क्या करते हैं, एक तो ये ऑयल पम्प वाली गरारी जो है इसको ज़रूर चेक करना है। अक्सर औक़ात ये डैमेज होती है जिसकी वजह से हेड सिलेंडर करने के बाद महीना 2 महीना चलने के बाद ये जो गरारी होती है ऑयल पम्प वाली ये डैमेज हो जाती है, जिसकी वजह से ऑयल पम्प काम करना बंद कर देता है। जब ऑयल पम्प काम करना बंद कर देता है हेड सिलेंडर भी, तो इसका रिंग पिस्टन भी ख़राब हो जाता है, हेड के वाल, रॉकर पिन, रॉकर चिड़ियाँ, यानी सारी चीज़ें जो हैं वो डैमेज हो जाती हैं, आपको दोबारा से काम करवाना पड़ता है। अगर ये ठीक भी हो उसके बावजूद भी एक ऐसी मिस्टेक है जो कि एक कॉमन सी मिस्टेक है और आम तौर पे उसको इग्नोर किया जाता है और उसको इग्नोर करने से नुकसान जो है हमेशा कस्टमर का होता है। इग्नोर जो है वो मैकेनिक करता है लेकिन नुकसान जो है वो कस्टमर को होता है। मैं बात कर रहा हूँ टेंशनर रॉड की। ये टेंशनर रॉड जो है अमूमन ख़राब होता है और जब ये ख़राब हो आप न्यू टाइमिंग चैन भी फिट कर लें, न्यू टाइमिंग चैन फिट करने के बाद भी आवाज़ आएगी इंजन में से टाइमिंग चैन की, क्योंकि ये टेंशनर रॉड जो है इसका काम ये होता है कि जब आप टाइमिंग चैन को फिट कर दें, जैसे हमारी बैक साइड की चैन स्प्रॉकेट किट जो है इसका चैन जो है वो लूज़ होता है, इसी तरह ये चैन जब चलता है तो ये भी लूज़ होता है। उसको तो हम टाइट कर लेते हैं लेकिन इसको एडजस्ट करने के लिए ये टाइमिंग एडजस्टर लगा हुआ है जिसको टेंशनर रॉड भी बोलते हैं। और जब ये लीक हो जाए अंदर से तो ये टाइमिंग चैन को टाइट नहीं करता, जिससे टाइमिंग चैन जो है वो आवाज़ करने लग जाती है। और जब टाइमिंग चैन आवाज़ करती है तो अमूमन लोग जो है टाइमिंग चैन ही रिप्लेस करते हैं, इस चीज़ को इग्नोर कर देते हैं। आप कभी भी नोट कर लीजिएगा, जब भी आपकी बाइक की टाइमिंग चैन आवाज़ कर रही हो ज़्यादातर चांस जो है वो यही होते हैं कि इसका टेंशनर रॉड ख़राब हो गया हो। और स्पेशली उस वक्त जब आप टाइमिंग चैन न्यू डलवाएं उसके बावजूद भी आवाज़ ना ठीक हो तो टेंशनर रॉड का ही प्रॉब्लम होता है, टेंशनर रॉड ही रिप्लेस करना होता है। अब इस टेंशनर रॉड को चेक कैसे करना है, इसको आपने चेक करना है, इसके अंदर आप पेट्रोल डालेंगे, पेट्रोल जो है ख़ुद ब खुद जो है इसके अंदर से निकल जाए तो समझ लें कि ये लीक है, ये ख़राब है, क्योंकि इसने ऑयल के साथ ही प्रेशर बनाना होता है और इसको रिप्लेस करना भी इंतहाई ज़रूरी होता है। और अच्छी क्वालिटी का जो टेंशनर रॉड है आपको क्रॉनलिफान कंपनी में मिल जाता है, इसकी क्वालिटी भी बहुत ही अच्छी होती है और कीमत भी इंतहाई मुनासिब होती है। अब इस टेंशनर रॉड को हम इसके अंदर भी पेट्रोल डालते हैं, इसके साथ एक रबड़ भी लगी होती है। अब इसके अंदर जब हम पेट्रोल डालेंगे तो इसके अंदर से ये जो पेट्रोल है नीचे नहीं जाएगा, लीक नहीं होगा, इसका मतलब है ये ठीक है। जब कभी भी आप टाइमिंग चैन रिप्लेस कर रहे हो तो टेंशनर रॉड को इसी तरीके से चेक करना है, ये पेट्रोल डाल के चेक करना है। पेट्रोल अगर नीचे जाएगा तो ये ख़राब है, अगर पेट्रोल नीचे नहीं जाएगा तो ये ठीक है। अब हम न्यू टेंशनर रॉड जो है वो फिट करने लगे हैं। और सेकेंडली ये स्प्रिंग का भी इशू होता है, अगर स्प्रिंग आप बहुत ज़्यादा हार्ड डाल देते हैं तो फिर टेंशनर रॉड भी ठीक होता है, टाइमिंग चैन भी न्यू होती है और टाइमिंग चैन न्यू टाइमिंग चैन जो है वो शुगर की आवाज़ पैदा करने लग जाती है, जिससे हेड की केम भी जल्दी ख़राब होती है, इंजन जो है वो थोड़ा वजनी चल रहा होता है और ये सारी प्रॉब्लम जो है एक स्प्रिंग की वजह से होती हैं। जब भी आप टेंशनर रॉड रिप्लेस करें स्प्रिंग भी आप नरम डालें। अब इस स्प्रिंग में और इस स्प्रिंग में बहुत ज़्यादा फ़र्क है। जब कभी भी आप इंजन रीबिल्ड कर रहे हो तो ये स्प्रिंग जो है आपने डालना है जो कि बिल्कुल नरम होता है। ये बहुत ज़्यादा हार्ड स्प्रिंग उस वक्त डाला जाता है जब टेंशनर रॉड भी ख़राब हो और टाइमिंग चैन भी लूज़ हो, उसको टाइट करने के लिए ताकि कुछ टाइम के लिए आवाज़ कम हो जाए, ये हार्ड स्प्रिंग डाल दिया जाता है जो कि इंजन के लिए इंतहाई नुकसानदेह है। अब हम इसका न्यू टेंशनर रॉड जो है वो फिट करने लगे हैं और साथ में नरम स्प्रिंग। अब आपको इसकी वर्किंग भी करके चेक करवाएंगे कि ये काम कैसे करता है इंजन में। अब बेसिकली ये ऑयल के साथ ही काम करता है। दो ऑप्शन होते हैं, ये बोल्ट खोल के भी आप इसके अंदर ऑयल डाल सकते हैं या फिर डायरेक्टली आप इस जगह से भी ऑयल डाल सकते हैं और इस तरह इसका प्रेशर बनाएंगे तो ये खुद ब खुद जो है टाइट होना शुरू हो जाता है। ये देखें अब ये हार्ड हो गया, अब ये हार्ड हो गया है। अब ये टाइमिंग चैन को भी ऐसे ही टाइट करता है, यानी इसके अंदर जितनी टाइमिंग चैन लूज़ हो, जितनी ज़रूरत हो उतना ज़्यादा जो है ऑयल इसके अंदर चला जाता है और उतना ही ज़्यादा ये हार्ड हो जाता है, यानी टाइमिंग चैन को उतना एडजस्ट कर देता है। जब ये ख़राब हो तो ये जो प्रोसीजर है ये कम हो जाता है, जिसकी वजह से टाइमिंग चैन ठीक भी हो तब भी वो आवाज़ कर। उम्मीद करता हूँ ये इन्फॉर्मेटिव वीडियो आपको पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा। चैनल आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया
तो काइंडली ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजिएगा। मिलते हैं इंशाल्लाह ताला नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।